लीजिए अडुसोल टफ ऑन कफ चैलेंज। माँ होने के नाते मेरी कोशिश यही रहती है कि सब घर में सबकी सेहत अच्छी रहे। लेकिन जब जब मौसम बदलता है मेरी बेटी जानवी को खांसी ज़रूर होती है। खांसी इतनी बढ़ जाती है कि स्कूल जाना तो छोड़ो लेकिन घर में भी पढ़ाई नहीं हो पाती। फिर मेरी एक रिलेटिव ने मुझे बताया अडुसोल टफ ऑन कफ चैलेंज के बारे में। अडुसोल एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। उसकी पहली ही डोज से जानवी को काफ़ी फ़ायदा हुआ। अब मौसम चाहे कितना भी बदल ले लेकिन जानवी की खांसी हमेशा के लिए बाय बाय। अडुसोल टफ ऑन कफ चैलेंज।